अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब माशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबका रमज़ान बहुत अच्छा माशाल्लाह गुजर रहा होगा। हमारे जी यहाँ पे देखें स्नो भी पड़ी हुई है, धूप भी निकली हुई है। तो बस मिक्स अप वेदर चल रहा है। कभी एकदम स्नो पड़ना शुरू हो जाती है, एकदम जो है वो समर आ जाता है, गर्मी हो जाती है। तो बस ऐसे ही चल रहा है। तो ये अब स्नो पड़ी हुई है काफी ज्यादा और बर्ड्स आप देख रहे होंगे कि माशाल्लाह कैसे अपना फूड एंजॉय कर रहे हैं। कनाडा में स्पेशली जो बर्ड्स होते हैं जब विंटर आता है तो वो माइग्रेट यहाँ से कर जाते हैं और जब फिर वेदर चेंज होता है, स्प्रिंग आता है, समर आता है तो बर्ड्स वापस अपनी जगह पे आ जाते हैं। लास्ट ईयर मैं इनको यहाँ पे बर्ड्स को इन्हीं बर्ड्स को जो है यहाँ पे मैं फूड में डालती थी और विंटर का जो सीजन था वो फिर यहाँ पे नहीं थे, लेकिन अब ये दोबारा यहाँ पे आए हैं। एक दिन मैं सुबह के टाइम सैरी के लिए उठी तो ये एक परिंदा यहाँ सामने बैठ के ऊंची ऊंची चीख रहा था, बोल रहा था। तो फिर मुझे महसूस हुआ कि शायद वो फूड के इंतजार में बैठा हुआ है, कि उसको पहले भी यहाँ से फूड मिलता था। तो मैंने फिर जो है वो तब से जो है मैं डेली बेसिस पे यहाँ पे इनको फूड डालती हूँ। और अगर एक परिंदा यहाँ पे आके फूड खाना शुरू करता है तो वो बोल बोल के फिर सबको इकट्ठा करता है माशाल्लाह से। We went to the middle and then we turned around back. To go back to I feel like स्नो तो पड़ी हुई है काफी ज्यादा, लेकिन वेदर का जो टेम्परेचर था वो बहुत मुनासिब था, रीजनेबल था कि आप बाहर निकल के आराम से जो है वो वॉक कर सकते थे। तो बस हम लोग भी उस दिन छुट्टी है और हम लोग बस बाहर निकले हैं। बच्चों को जरा हमने कहा कि वॉक शॉक हो जाए, जरा चेंज आ जाता है, क्योंकि इतनी स्नो पड़ी होती है और इतनी ठंड होती है, इतना माइनस में टेम्परेचर जा रहा होता है कि आप बाहर निकल के वॉक करने का तो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो इसीलिए बस आज जो है वो टेम्परेचर अच्छा था, मुनासिब था और स्नो भी नहीं थी, सनी था वेदर। तो हमने सोचा कि चलें जी वॉक शॉक करके आते हैं। तो हम लोग फिर काफ़ी आगे तक वॉक किए बच्चों के साथ और बड़ा अच्छा लगा, बच्चों ने भी बड़ा एंजॉय किया। काफ़ी देर के बाद हम लोग इस तरह वॉक के लिए निकले थे, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा लगा, वेदर बहुत ही अच्छा था। और यहाँ पे जो है वो वेदर जब ज़रा सा भी वो प्लस में टेम्परेचर जाता है तो लोग सारे बाहर निकल आते हैं वॉक के लिए, जॉगिंग के लिए, साइकिलिंग के लिए। तो यहाँ पे लोग जो है वो आउटडोर एक्टिविटीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। वेदर ज़रा सा भी वो नॉर्मल होता है तो सब लोग जो है वो बाहर आके अपना गेट टुगेदर्स करना शुरू हो जाते हैं, वॉकिंग शुरू कर लेते हैं। तो बड़ा अच्छा फील होता है आपको।
ये है जी स्नो शू रैबिट, और ये हमारे पार्किंग एरिया में अक्सर ही यहाँ पे ये बैठा हुआ होता है रैबिट जो है वो बनी। और ऐसी इसकी एक खासियत ये है, और अल्लाह ताला की कुदरत ऐसी है कि विंटर में इसकी स्किन बिल्कुल वाइट स्नो की तरह होती है, और जैसे ही वेदर चेंज होता है, समर आने लगता है, इसकी स्किन जो है वो ब्राउन होना शुरू हो जाती है। अल्लाह ताला की कुदरत है कि कैसे मौसम के बदलने के साथ ही उसकी जो स्किन कलर है वो भी चेंज होना शुरू हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जी वेदर जो है वो अप एंड डाउन चल रहा है, कभी एकदम स्नो हो जाती है और कभी एकदम प्लस में टेम्परेचर जा रहा था। तो बस ये 2-3 दिन वेदर जो है वो प्लस में था, इसीलिए हमने सोचा क्यों ना वेदर का फायदा उठाया जाए और थोड़ा वॉक शॉक के लिए निकला जाए। तो ये नेक्स्ट डे हम लोग बो वैली रेंच है, यहाँ पे हम लोग ये वॉक के लिए, तो बड़ा अच्छा फील हुआ और बच्चों ने भी काफी एंजॉय किया। और इसका ऑलरेडी ब्लॉग जो है मेरे उसमें यूट्यूब चैनल पे आप जाके विजिट कर सकते हैं, मैंने ऑलरेडी अपलोड जो है वो किया हुआ है उसमें।
पे हमारे पास फिर स्नो स्टॉर्म आ चुका हुआ है और अब रोड कंडीशंस तो आप देख ही सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा था, 2-3 दिन रहा था। 2-3 दिन जो है वो बीच में वेदर प्लस में था, लेकिन उसके से नेक्स्ट डे जो है वो फिर स्नो स्टॉर्म हमारे पास आ चुका हुआ था। ये था जी हमारा आज का छोटा सा ब्लॉग। आई होप कि आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करती हूँ कि आपका माशाल्लाह से रमज़ान बहुत अच्छा गुजरे। दुआ में याद रखिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक अल्लाह हाफिज़।